The Fire and Forest Department personnel jointly rescued a migratory bird, which was stuck in over 150 feet high mobile phone tower of a private company at Laxmi Bihar near Haradakhandi in the Silk City of Odisha. मोली सनातन महापात्र असिस्टेंट फायर ऑफिसर ब्रह्मपुर फायर स्टेशन ब्रह्मपुर आज कौटे गत काली आम गोटे खबर पाई आम जो असित बाबू थे से फोन करते आम मीडिया चिंटू राजगुरु बाबू मत फोन करते गोटे पक्षीटे आमर जो लक्ष्मी विहार गोटे एयरटेल टावर उपर कौन कारण से लाखी जाइए तेणु खबर पाई राति भी मुझे मोर स्टाफ भी जाइए से घटनास्थल में पहुँची किंतु राति अंधार से पक्षी रेस्क्यू करने संभवपर नाला तेणु आज आम जा सका से पक्षी से स्थानीय लोक मान सहायता आम जा सहयोग से टावर में पहुँचला बहुत कष्ट था कारण टावर हाइट मोर देन 150 फीट था तेणु आम 3 जन स्टाफ पठे सेफ्टी बेल्ट भी दिया हार्नेस दिया जैकि सी आम अविनाश दलई गुल्लू पात्र और सनातन महापात्र 3 जन जाक स्टाफ जाते पूरा टावर पूरा हाएस्ट पॉइंट हिं से लाखी से बहुत परिश्रम कर पक्षी जो गाड़िया चेष्टा करते रेस्क्यू करने चेष्टा करते से पक्षी एक्चुअली गोटे फॉरेनर पक्षी जोटा कहते व्हाइट पेलिकन कहते से पक्षीटा आंकु भी अटाक करता धीरे धीरे गोटे बाड़ी साइज से जो कंटार गली जाता लास्ट एंड पॉइंट में काढ़ी काढ़ला से पक्षी उद्धार होता उद्धार कलापर फरेस्ट डिपार्टमेंट आम और स्थानीय लोक सहायता आम आणिक बर्तमान ये अच्छी वेटरनरी डॉक्टर से पक्षी बर्तमान चिकित्सित होती पक्षी बहुत सुस्थ होती। The rescued bird was later identified as the species of Great White Pelican, which is a migratory bird. The avian was treated at the local veterinary hospital by the forest staffs.